हर इंसान जो काम करता है उसके चेहरे पर उसके आसार जाहिर होते हैं उसकी पेशानी पर पे लिखा जाता है कि वो कैसा है और खिलाफा शनाथ इंसान बड़ी आसानी से किसी इंसान के सच झूठ को पहचान लेते हैं उसके मिजाज को समझ जाते हैं यहाँ तक कि उसकी आदतों का अंदाजा करना भी मुश्किल नहीं होता इसलिए और फिर हाथों से बज दफ़ा पेशे का पता चलता है उसकी रोज़मर्रा की जिंदगी का एक आर्टिस्ट जो है ये अजीब इतफाक है कि आर्टिस्ट का अगर मिजाज में नफासत और लताफत पाई जाती है तो उसके हाथों में भी मखरूती उंगलियाँ और लंबी उंगलियाँ और उनमें नजाकत दिखाई देगी माशाल्लाह आमतौर तो पर आर्टिस्ट की उंगलियाँ नाजुक और हाथ उसके खसूसियत के साथ एक खास अदा लिए हुए होते हैं तो एक जहीन आदमी पहचान लेता है

एक शख्स एक ठंडे पानी के तालाब में बिल्ली नजर रहा था एक मुसाफिर पास से गुजरा उसने कहा बाबा तू क्या कर रहे हो इस गरीब को मार दोगे कि जाओ जाओ तुम बड़े वली बनते फिरते हो वो वली को अलिया कहते हैं बड़ा अलिया आया जाओ जाओ भागो यहाँ से तो चल पड़ा बेचारा कुछ देर के बाद वो आया तो बिल्ली मरी पड़ी थी एक तरफ उन्हें क्यों जी कहता था ना कि जाओ, जाओ जाओ वली बनते फिरते हो ये नहलाने से नहीं मरी निचोड़ने से मरी ये मैं नहा चुकी थी <laughs> कुछ करके छोड़ा था ये नचोड़ने से है तो आप उसका नाम नचोड़ना रख दें नहलाना रख दें ये जाहिर शहाबातें होती हैं जिनके नतीजे में चीजें पैदा होती हैं इनका इल्म गैब से कोई ताल्लुक नहीं वलायद से कोई ताल्लुक नहीं है